जल नेति योगा में एक शुद्धि क्रिया है जिससे हम अपने एक नाक से पानी डालते हैं और दूसरे नाक से निकालते हैं। एक नासिका से हम पानी डालेंगे इसके छिद्र में और दूसरे नासिका से हम पानी को बाहर निकालेंगे। जल नेति करने से बहुत सारी बीमारियां ठीक हो जाती हैं, जैसे माइग्रेन की समस्या है, बार बार सर दर्द होना या सर्दी लग जाना, एलर्जी होना, इस सब को दूर करता है जल नेति। जल नेति काफ़ी करना आसान है इसको, लेकिन शुरुआत में करने से पहले किसी को अगर कोई शुरू कर रहा है तो किसी योगा टीचर के संपर्क में करना चाहिए, या जो प्रशिक्षक है इसका जल नेति का, तो करेंगे तो काफ़ी अच्छा होगा। और इसके लिए हमने एक लोटा लिया है। ये लोटा प्लास्टिक का है, आप तांबे का भी ले सकते हैं जिसका ऐसा मुंह निकला हुआ रहता है। और इसमें हमने पानी लिया है, हल्का गुनगुना पानी। गर्म करते हैं तो आधे 1 मिनट में पानी गुनगुना हो जाता है जल नेति के लिए। और इसमें आधा चम्मच नमक डाला है और इसको हम एक नासिका से डालेंगे और दूसरी नासिका से बाहर निकालेंगे। जैसे इस प्रकार से करेंगे हम। जैसे पहले हम बाएं नासिका से शुरू करते हैं, ऐसे जल नेति में श्वास मुंह से लेना चाहिए। अब दूसरे नासिका से इस तरह से हम 1 लोटा 2 लोटा पानी को निकाल सकते हैं। उसके बाद नाक से पूरा पानी निकालना चाहिए। हम ऐसे कर सकते हैं जिससे नाक से कुछ पानी निकले। अगर नहीं निकल पा रहा है तो हम कपालभाति करेंगे। कपालभाति से क्या होगा कि नासिका से पानी निकलेगा, बाहर आएगा। ऐसे भी नहीं आ रहा है तो हम क्या करेंगे, दोनों हाथों को ऊपर उठाएंगे, ऊपर क्लैपिंग करेंगे और श्वास को पूरे जोर से बाहर छोड़ेंगे। फिर इस तरह से करेंगे। तो ऐसा करने से जो पानी अंदर रह गया है वो बाहर आ जाएगा। तो ये जल नेति करने के बाद ये क्रिया करनी चाहिए जिससे पूरा नाक साफ हो जाए, पानी पूरा बाहर आ जाए और हम अच्छा फील कर सकें। अगर पानी बाहर अंदर ही रह जाता है तो आपको सर्दी लग सकती है या दर्द भी हो सकता है। तो इसीलिए हम ये करेंगे कि पानी को पूरा बाहर निकाल देंगे। जल नेति करते वक्त ध्यान ये रखना है कि श्वास हमें मुंह से लेना है। अगर हम ऐसे डाल रहे हैं तो मुंह खुला हुआ रहेगा, श्वास मुंह से लेंगे और ये नाक से श्वास नहीं लेना है, नहीं तो पानी ऊपर चढ़ा जाएगा। ऊपर चढ़ जाने के बाद थोड़ी दर्द हो सकती है, तो हम मुंह से श्वास लेंगे और पानी धीरे धीरे नासिका से डालेंगे। और इसमें ये रखना है कि ज़्यादा पानी गर्म ना हो और शुरुआत में हम हल्के गुनगुने पानी से करते हैं। इससे क्या होगा कि आपके जो एक तो नाक क्लियर हो जाएगा और जितनी भी समस्याएं हैं, बार बार सर्दी लगना, एलर्जी होना, या आपको माइग्रेन है, काफ़ी ज़्यादा सर में दर्द हो रहा है, ये जो जल नेति है आँखों की समस्या के लिए भी काफ़ी बेहतर क्रिया है जो षटकर्म में आता है। अगर हम जल नेति प्रातःकाल करते हैं तो ये हमारी आँख की रोशनी को ही बढ़ाता है, तो ये हमें करना चाहिए। अगर इससे करने से ये हमारे दोनों नाक खुल जाते हैं और इसके बाद कोई भी हम आसन करते हैं या प्राणायाम करते हैं तो ऑक्सीजन की मात्रा काफ़ी ज़्यादा अंदर जाती है, क्योंकि हमारी दोनों नाक खुल चुके हैं, कोई बाधा नहीं है। तो हम जब श्वास भरेंगे तो काफ़ी प्रचुर मात्रा में हम श्वास भर पाएंगे। अब जब छोड़ेंगे तो अच्छे से काफ़ी देर तक हम श्वास को छोड़ सकते हैं।